36 हॉर्स पावर, 38 न्यूटन मीटर टॉर्क। डुकाटी मॉन्स्टर जैसी भी एक बाइक दिख जाती है। डुकाटी स्ट्रीट फाइटर। इसके बारे में एक बार आप बताओगे पूरा एक्सप्लेन कि क्या क्या इसमें फीचर्स आते हैं वगैरह सब कुछ। FP350E जोंटस का स्कूटर, नेक्सी स्कूटर है। 350 सीसी इंजन, 36 हॉर्स पावर, 38 न्यूटन मीटर टॉर्क, ड्यूल चैनल ABS, ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम के साथ। कीलेस है कि अभी 1.5 मीटर की रेंज में कीज का होना चाहिए बेसिकली। हाँ, बटन दबाओगे लॉक अनलॉक हो जाएगा, सिंगल प्रेस पे अनलॉक होगा। ऑलरेडी है। विंडशील्ड आपको प्रेस करना है, विंडशील्ड अप एंड डाउन ऑटोमेटिकली एडजस्टेबल है। फ्यूल के लिए बटन दबाना है। 16 लीटर की फ्यूल यहाँ पे कैपेसिटी है। 16 लीटर। 16 लीटर। हाँ, एंड राइडिंग मोड 2 है, इको एंड स्पोर्ट्स। अच्छा ये स्पोर्ट्स आ गया। इको ये इको आ गया। राइडिंग मोड है। आपकी हीटिंग ग्रिप है। अच्छा हीटेड ग्रिप से ताकि जो है ठंड में काम आ जाएगी ना। सही है। फ्यूल के लिए बताया मैंने। सीट के लिए जस्ट आपको बटन प्रेस करना है। वाला भी है। हाइड्रोलिक है। अच्छा ये भी हाइड्रोलिक प्लस LED लाइट है। LED। चार्जिंग भी होगा क्या इसमें? चार्जिंग आगे है। अच्छा चार्जिंग आगे है। चार्जिंग कहाँ पे? माइलेज 20 to 25। और हाईएस्ट स्पीड कितनी जा सकती है? 170। 170 में हाईएस्ट जा सकती है। मतलब अगर वैसे भी देखें तो 160 तक आराम से निकल जाएगी इंडियन रोड्स के हिसाब से। की वगैरह भी होगी वैसे दिखाने के लिए अगर हो आपके पास? इस टाइप का की रहेगा। ये तो पेन ड्राइव की तरह है छोटी सी। वो आपका 1.5 मीटर की रेंज में रहना चाहिए। अच्छा अगर अभी मैं ये इधर करूँगा तो अपने आप ऑटोमेटिक हो गई। यार ये फीचर काफ़ी बढ़िया था। मतलब जैसे ही आपकी जो 1.5 मीटर से आप जैसे ही की दूर चली जाएगी स्कूटी से ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगी। फीचर्स के मामले में बहुत ही बढ़िया है। साथ ही में भाई पावर वगैरह भी इसकी अच्छी खासी है। साथ में जिसका 16 लीटर का टैंक है तो यार जो है ट्रैवल के लिए एक बढ़िया प्रोडक्ट है। और 350 सीसी का इंजन है एंड सामने आप देख ही सकते हो। अब जरा एक बार प्राइस सेगमेंट भी पूछ रहे थे कि कितने की पड़ती है। इसकी प्राइस कितने की आती है? अच्छा लॉन्च फीचर्स भी है, ऑटोमेटिक है सब कुछ। तो यार ये जो है ना अपने सामने स्कूटर दिख जाता है एंड सेम भी वही है बट इस पर थोड़े से चेंजेस आ जाते हैं। पीछे का भाई ज़रा लुक चेकआउट करो एक बार। Z1000 जो अपनी आती है ना कावासाकी की उस तरीके की है। एंड यहाँ पर ये एक आती है मेरे को 6R जैसी लगती है। 6R है 400 सीसी बट ये है BJ मोटर्स SR के 400 RR। इसकी जो है ना मैंने ऑनलाइन जब चेक करा था तो ये कीवे की दिखा रही थी मेरे को। इस बाइक की पीछे की लुक है जो 700 है। देख सकते हैं ये R1 की शेप में आ रही है। मैंने कहा था ना Z1000 बट ये R1 की शेप में है। ये भी पीछे से ही है बट ये थोड़ी सी R15 जैसी है। आपको क्या लगता है बताना जरूर। एक चीज़ और अगर बता दूँ ना तो ट्विन सिलेंडर 400 सीसी RR मॉडल है एंड ये है 700 सीसी SR के मॉडल ट्विन सिलेंडर। अपने को भाई यहाँ पे डुकाटी मॉन्स्टर जैसी भी एक बाइक दिख जाती है जो बिल्कुल उससे सिमिलर आती है। पीछे की टेल एंड फ्रंट बिल्कुल उसी की तरह है। ये है दूसरी कंपनी। यहाँ पे देखो काफ़ी डिफरेंट सी बाइक। ये होगी तो पावरफुल एग्रेसिव भी बहुत होगी। ये है मेरे हिसाब से बैटरी वाली। यहाँ पे मैंने एक बाइक तो देखी है। ये बाइक जो है ना जॉय कंपनी की है। ये देखो जॉय की ई बाइक है। प्रॉपर मतलब प्रॉपर जो है ना Z900 एंड Z1000 की सिमिलर लग रही है। आप ये देखो सामने से जरा चेकआउट। प्रॉपर Z1000 के उसमें जो है लुक्स में आ रही है। वाइजर वाली एरिया भी जो बिल्कुल सेम है एंड लाइट्स भी बिल्कुल ऑलमोस्ट सेम ही है। Z1000 में बस 3 LEDs आ जाती है, इसमें 2। Z1000 के तरह का मीटर कंसोल भी दिखता है। छोटी Z1000। इतनी सारी इलेक्ट्रिक बाइक के बीच में कुछ शांति मिली है। तो यहाँ पे 10R रैम्प रॉकेट। वो लास्ट वाली कौन सी है? इंडियन FTR 1200 इंडियन। and that one is a डुकाटी Street Fighter. This is the world's fastest naked bike. थोड़ी सी गर्म होने देंगे 2 मिनट। वो डुकाटी की चाबी है। ओ हो। सो अभी यार कोल्ड स्टार्ट चल रहा बाइक का। थोड़ा हार्ड होगा ये। रेडी विल स्नैप। टैग अस ऑन इंस्टाग्राम XBHP। आपने सुनी लिया। स्टॉक में भी इतनी तेज आवाज कर रही थी। बड़ा आ गया मजा।
भाई रेव साउंड सुनने के बाद अपन आ चुके हैं बेनेली के स्टॉल पे। बेनेली TRX मॉडल है, तो इसको एक बार फ्रंट से जरा चेकआउट करके दिखाता हूँ कि कैसी है। साइड में इसके जो है एग्जॉस्ट भी नीचे लगे हैं, स्टॉक एग्जॉस्ट, एंड यहाँ की इसकी लाइटें वगैरह आप देख सकते हो। इसके बाद जो कंफर्टेबल बहुत बढ़िया है, ये देखो यहाँ पे आ जाता है अपना चार्जिंग सॉकेट भी है। कंफर्टेबल कितनी है? कंफर्टेबल आराम से आप जो कितने भी लॉन्ग ट्रैवल करते हैं इसको तो आराम से कहीं पे भी जो है ना झुला दो, कोई फर्क नहीं आने। सर बाइक तो आपने देख ली है कैसी है, मेरा सिटिंग पोस्चर भी देख लिया, एक बार इन भैया का भी दिखाया था कि किस तरीके से कंफर्टेबल है। एक पसंद आई है तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। निंजा H2 कार्बन फाइबर वगैरह सब लगा हुआ, ये देखो यहाँ पे विंगलेट्स वगैरह सब लगे हैं, इसके भी ये भी विंगलेट्स लगे हैं। ग्राफिक्स बहुत प्यारे हैं। पीछे SC प्रोजेक्ट का फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगाया हुआ भैया ने।